एक छोटा बच्चा अपनी खिलौना कार, ट्रक और जेसीबी के साथ खेल रहा था। तभी अचानक आसमान से एक बहुत बड़ा चील आता है और बच्चे को उठाकर उड़ जाता है। बच्चे की माँ जोर जोर से चिल्लाती है, कोई मेरे बच्चे को बचा लो। सब लोग इकट्ठा हो जाते हैं। माँ तुरंत पुलिस स्टेशन फोन करती है, जहाँ से पुलिस की वर्दी में एक बहादुर बिल्ली आती है। दोनों तुरंत चील के पीछे हेलीकॉप्टर से निकलते हैं। चील जैसे ही पुलिस का हेलीकॉप्टर देखता है, डर कर बच्चे को पहाड़ से नीचे फेंक देता है और खुद उड़ जाता है। बच्चा हवा में गिर रहा होता है। तभी बिल्ली हेलीकॉप्टर से कूदकर हवा में बच्चे को पकड़ लेती है और उसे सही सलामत माँ के पास वापस ला देती है। माँ बच्चे को गले लगाकर रोती है और सब लोग बहादुर बिल्ली के लिए तालियां बजाते हैं। अंत में बिल्ली कैमरे की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहती है, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।